ये जो बैकग्राउंड में आप सुन रहे हैं ना, ये कोई साधारण चीज नहीं है। ये है महाकाल भैरवम। काल भैरव का एक ऐसा स्तोत्रम जो बहुत गुप्त है, इस इंटरनेट की दुनिया में भी इतना अवेलेबल नहीं है। इसमें साफ साफ लिखा हुआ है, कुलम कुल कुलम गुप्त मंत्र सुनित्यम। इसको बस सुनने की जरूरत है। इसकी हर एक लाइन शुरू होती है आपके शरीर के अलग अलग अंगों के बीज मंत्र से। इसमें लिखा हुआ है पाप नाशम और बहुत सारी चीजें। एक बार बजरंग बाण की मैंने बात की थी ना, उसी प्रकार से है महाकाल भैरवम। लेकिन इसको इतने लोगों ने गाया नहीं है। बस एक साउथ के सिंगर है MM कीरावानी, जिन्होंने YouTube पर इसको गाकर अपलोड किया है। आप जाकर सुन सकते हैं। YouTube पर लिखिए ये चीज जो आपको यहाँ दिख रही है और आप